So students, let's continue with our chapter Euclid geometry. So we have finished exercise 5.1 yesterday. Today we have to do exercise 5.2. Look, page number 88. How would you rewrite, first question, how would you rewrite Euclid fifth postulate so that it would be easier to understand? This I told you yesterday only. That Euclid fifth postulate we can write in our own wordings also. So I'll repeat once again. It is in our own wording. If there are two lines, straight lines, and a line is passing from that two lines, or we can say a transversal is intersecting two lines. ठीक है, इतना लिखकर उसके बाद if the co-interior angles मतलब obviously अंदर वाले angles, if the sum of co-interior angles is less than 180 degree, then the lines will intersect when produced. Or you can write, if the sum of co-interior angle is less than 180 degree, then the lines will not be parallel, they will intersect when produced. Fine. So in this way you can write down yourself. Next question, does Euclid fifth postulate imply the existence of parallel line? Yes, beta. They are saying, that क्या Euclid fifth postulate जो है वो पैरेलल लाइंस की एग्जिस्टेंस के बारे में बताता है? तो हमने लिखना है, आपने यूक्लिड फिफ्थ पोस्टुलेट लिख देना सारा कि दैट इट इज नॉट, यूक्लिड फिफ्थ पोस्टुलेट डज नॉट टेल अबाउट द एग्जिस्टेंस ऑफ पैरेलल लाइंस. दे आर टेलिंग दैट इफ द कोइंटीरियर सम ऑफ कोइंटीरियर एंगल्स इज लेस देन 180 डिग्री, देन the lines when produced will intersect. So aapne likha na, no, it does not tell the existence of parallel line because Euclid fifth postulate says this. Do theek hai, question number 1 aur question number 2 dono mein aapne Euclid fifth postulate likhna hai. Second mein likh dena, no, it does not tell the existence of parallel line. Parallel line exist nahi kar rahi hai kyunki Euclid fifth postulate ye kehta hai ki agar dono angles co-interior angle ka sum 180 se kam hoga to parallel line nahi hogi. ठीक है, क्लियर हो गई बात? एनी डाउट? ठीक है बेटा, नाउ कम टू द एग्जांपल, लेट अस क्विकली डिस्कस द एग्जांपल आल्सो. पेज नंबर 83. क्वेश्चंस के साथ ऐसे एग्जांपल भी आ जाती है एग्जाम में कई बार. देखो एग्जांपल नंबर 1 ऑन पेज नंबर 83. If A, B, C are three points on a line and B lies between A and C, A, C and B lies between A and C. If A, B, C are three points on a line and B lies between A and C, then prove that. What we have to prove? We have to prove that AB plus BC is equal to AC. Now look here. You can see this AC is coinciding with AB and BC. AB को अगर हम देखें, ये वाला AB और इसको देखें BC, तो ये जो पूरी लाइन है ये AB के साथ भी coincide कर रही है, BC के साथ भी coincide कर रही है. AC coincides with AB and BC. Coincide कर रही है. This implies AB plus BC is equal to AC. यहाँ पर
सॉरी आप एक्सियम्स लिखोगे थिंग्स थिंग्स विच कोइंसाइड्स विद वन अनदर थिंग्स विच कोइंसाइड्स with one another are equal to each. एग्जाम बुक में से देख लो, नहीं क्लियर है आंसर तो ठीक है. जो चीज कोइंसाइड करती है वो इक्वल होती है. तो अगर ए सी जो है वो ए बी और बी सी को कोइंसाइड कर रहा है तो ए बी प्लस बी सी इज ऑब्वियसली इक्वल टू ए सी. फाइन. सो सेम इज रिटन इन योर बुक ऑल्सो. आई एम गोइंग टू रब दिस. नाउ बेटा एग्जाम्पल नंबर टू. एग्जाम्पल नंबर टू देखो. अगेन दिस इज एन इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल. प्रूव दैट एन इक्विलेटरल ट्राइंगल कैन बी कंस्ट्रक्टेड ऑन एनी गिवन लाइन सेगमेंट. जैसे ही ऐसे क्वेश्चंस आते हैं ना जिसमें आपको अंडरस्टैंड हो जाए कि ये यूक्लिड चैप्टर में से है, यहाँ पर कि आप कोई ऐसा कंसेप्ट लगा रहे हो कि थिंग्स इक्वल है या ऐड किया या डबल किया या हाफ किया है, वहां पर आपने एक्सियम जरूर लिखना है. आपने कर दिया और एक्सियम नहीं लिखा तो नंबर नहीं मिलेंगे फिर. कि आप कैसे कह सकते हो आप एक्सियम लगा रहे हो तो एक्सियम लिखना है. ये क्या कहते हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल कैन बी कंस्ट्रक्टेड ऑन एनी गिवन लाइन सेगमेंट. फॉर दिस व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू मेक अ लाइन सेगमेंट से ए बी 4 सेंटीमीटर. समझ लो, बनाना नहीं है अभी. 4 सेंटीमीटर की लाइन सेगमेंट बनाओगे बेटा, फिर यू विल टेक द कंपास, यहाँ से लेके यहाँ तक मेजर किया 4 सेंटीमीटर, ए सी आर बी सी आर. दिस इज एन इक्विलेटरल ट्रायंगल, लिखोगे ना. हमने ये 4 है, ये भी 4, यहाँ से आप लिखोगे ए बी इज इक्वल टू ए सी, ए बी इज इक्वल टू बी सी 4 सेंटीमीटर ईच या बाय कंस्ट्रक्शन. दिस इंप्लाइज ए बी इज इक्वल टू बी सी इज इक्वल टू ए सी. थिंग्स विच आर इक्वल टू, थिंग्स इक्वल टू वन अनदर आर इक्वल टू ईच अदर. अभी जो लिखवाया था एग्जाम, एक मिनट को इनसाइड कर लगा वन मिनट. Things which are equal to the same thing, first wala axiom, book mein itna pura nahi likh rahi. Things which are equal to the same thing are equal to one another, that axiom you have to write. Therefore, triangle ABC is equilateral triangle. Therefore, it is an equilateral triangle. Fine. So these two examples also do in your FEAR notebook. And from exercise 5.2, both the questions. लिखने हैं सारे questions करने हैं. Yes, Dhiren बोलो. Ma'am, मेरा थोड़ा network issue था, so आप ये समय एक बार फिर से बता सकते हो? कौन सा वाला question बेटा? हम तो ये अभी अभी कराया है, ये ट्रायंगल वाला. जो ट्रायंगल वाला क्वेश्चन है इसमें कहते हैं कि आपने बताना है कि क्या इक्विलेटरल ट्रायंगल पॉसिबल. कैन यू ड्रॉ द इक्विलेटरल ट्रायंगल. एक मिनट, क्वेश्चन प्रूव दैट एन इक्विलेटरल ट्रायंगल कैन बी कंस्ट्रक्टेड ऑन एनी गिवन लाइन सेगमेंट. एक गिवन लाइन सेगमेंट है कोई भी, तो 4 सेंटीमीटर बना लिया, फिर कंपास से 4 सेंटीमीटर खोलना, यहाँ से आर्क, यहाँ से आर्क, ए बी ए सी के बराबर, ए बी बी सी के बराबर बाय कंस्ट्रक्शन. Therefore, we can say AB is equal to BC is equal to CA. जब तीनों साइड इक्वल है तो वो एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है. तीनों साइड इक्वल हैं क्यों? AB AC के बराबर था, AB BC के, इसका मतलब BC AC के, तो आपस में तीनों इक्वल हो गई. यहाँ पर एक्सियम लिखोगे, things which are equal to one another are equal to each other.
फर्स्ट एक्सियम लिखा मैंने ये जो आपकी बुक में फर्स्ट वाला है. अदरवाइज एक्सियम का सिक्स नंबर नहीं है बट फॉर आवर कन्वीनियंस वी हैव आई टोल्ड यू ये फर्स्ट वाला एक्सियम आपने पूरा लिखना है. एक्सियम वन लिखाओगे तो उसको कोई नंबर नहीं है. ठीक है धीरेन. यस मैम. So with this we have finished. 1 minute. हाँ जी बेटे. With this we have finished with Euclid chapter number 5. Now we are going to start the new chapter, that is chapter number 7, triangles. Open it, page 108, triangles. Now in this chapter we are going to study about the congruence of triangles. Congruence of triangles you have studied. Two triangles are congruent if they coincide with each other. ठीक है. अगर एक triangle दूसरे triangle को coincide करता है तो वो congruent triangles होते हैं. और congruent triangle के different rules हैं which you have studied in 7th class if you remember. किया था ना congruence of triangle वाला chapter जिसमें side angle side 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 and so on these were the rules. So we are going to discuss again that rule and this we will apply on the questions. So congruence of triangle की definition लिखने के बाद अब इस इधर देखो. Congruence chapter में बेटा जो important चीज होती है अब 7th class में भी आपको बताया था. जैसे मान लो आपके पास दो triangle हैं A B C और एक और triangle है P Q R. Now we have to prove that these two triangles are congruent. ठीक है. या angle angle side से तो नहीं हो सकता ना. चलो ये equal है. ये इक्वल है साइड. ठीक है. दिस साइड डबल लाइन का मतलब ये साइड इसके इक्वल है. नाउ व्हाट इज वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन वी हैव टू प्रूव द ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट इज हाउ वी नेम द ट्राइंगल्स. नेमिंग ऑफ द ट्राइंगल मीन्स द कॉरेस्पॉन्डेंस. कॉरेस्पॉन्डेंस मीन्स जैसे ये देखो इस ट्राइंगल में एंगल बी ये साइन किसका होता है. कॉरेस्पॉन्डेंट. कॉरेस्पॉन्डेंट मीन्स इक्वल. ठीक है. कॉन्ग्रुएंसी में हम क्या बोलते हैं कॉरेस्पॉन्डेंट. अब आप देख रहे हो एंगल बी किसके इक्वल है. क्यू के इक्वल तो नहीं है. ये भी ट्राइंगल ऐसे बना है ये भी ट्राइंगल ऐसे बना है. यहाँ 60 है तो यहाँ 50 है. इसका मतलब एंगल बी किसके इक्वल है. एंगल पी. एंगल सी किसके कॉरेस्पॉन्डेंट है. एंगल Q and angle A क्या हुआ ये 70. Angle A is correspondent to angle R. I hope I am clear. ठीक है. And the side BC is equal to side PQ. अब जब हमने triangle का name लिखना है तो आपने ऐसे नहीं लिखना ए बी सी एंड ट्राइंगल पी क्यू आर फिगर को देख के. अगर इस तरह से आप नाम लिखोगे तो यू विल नॉट गेट एनी नंबर फॉर द सॉल्यूशन बिकॉज यू हैव टेकन द ऑर्डर ऑफ ट्राइंगल. नेमिंग ट्राइंगल की आपने गलत ले ली. ए बी सी में ए पे 70 है पी क्यू आर में तो 60 है पहले वाले अल्फाबेट पे. ठीक है. तो इसके करेक्ट ऑर्डर क्या है. जैसे मान लो आप यहां से शुरू करते हो ए बी सी मतलब 70 60 50. तो यहां भी आपको वैसे ही लेना पड़ेगा 70 60 50
is R P Q. A B C and R P Q. Angles equal आएंगे. A is equal to R. उधर देखो. B is equal to P. C is equal to Q. मतलब अगर B वाला एंगल सेंटर पे है तो उसके इक्वल वाला एंगल दूसरे वाले ट्राइंगल के नेम में भी सेंटर में आना चाहिए. उसका ऑर्डर करेक्ट होना चाहिए. ठीक है. एंड बी सी, यहाँ बी सी है. बी सी शुड बी इक्वल टू पी क्यू अकॉर्डिंग टू द नेम. और हम फिगर में भी दे सकते हैं बी सी इज इक्वल टू पी क्यू. बात समझ में आ गई. So it is very important how you are naming the triangle. Naming the triangle means which correspond, the correspondence of the triangle should be correct. Any doubt? Page number 111. ये देख लेना. 7.4 में फर्स्ट फिगर है. कहते विच ऑफ द ट्राइंगल्स गिवन बिलो आर कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल ए बी सी इन फिगर 7.41. जस्ट ट्राई योर सेल्फ. हम आगे चलेंगे. पेज नंबर 113 है बेटे. उसमें आपके पास एक्सियम 7.1 एस ए एस कॉन्ग्रुएंस रूल लिखा है. ये रूल अपने नोटबुक में लिख लेना. यू नो एस ए एस रूल मीन्स टू ट्राइंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट इफ टू साइड्स, याद है एस ए एस रूल. If two sides of one triangle and the included angle is equal to, अगर triangle की दो sides और बीच वाला angle दूसरे triangle की दो sides और बीच वाले angle के equal है, then we say the triangles are congruent by side angle side rule. Side angle side rule की सबको clear है? If not, then ask. ठीक है बेटा, आ जाओ सीधा एक्सरसाइज. अच्छा, सो दिस इज साइड एंगल साइड रूल. दिस ऑल दिस यू विल राइट इन योर नोटबुक. देन वी हैव एंगल साइड एंगल. एंगल साइड एंगल मींस इफ टू एंगल्स, टू ट्राइंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट इफ टू एंगल्स एंड द इंक्लूडेड साइड of one triangle are equal to two angles and the included side of the another triangle. मतलब दो triangles हैं, दो angles equal हैं और बीच वाली side, दोनों में बीच वाली side, इस triangle angles के बीच वाली side, इस triangle में angles के बीच वाली side के बराबर है, तो हम लिखते हैं the triangles are congruent by angle side angle rule. Then students, page number 117, page number 117 पे ये इधर AAS congruence rule bold में given है. Two triangles are congruent if any two pair of angles and one pair of corresponding sides are equal. There is one rule, ये भी आपने लिखना है, angle angle side. I hope you all know, but still I will revise it once again. Now you can see this angle is equal to this angle and this angle is equal to this. अब जो equal side है वो दोनों angles के बीच में नहीं है, बाहर है. पहले angle है फिर side. तो यहाँ पर आप angle side angle rule तो नहीं लगा सकते. Why? Because the side is not in between the angles. अब side कहाँ है? इधर side पे. So which rule will, these two triangles are obviously congruent, but by which rule now? Angle angle side. Clear? So these are all the rules which you need to write in your fair notebook. Now come to exercise 7.1.
किसी ने कुछ पूछना है बेटा? एनी डाउट टू एनीवन? So whatever we have done till now, is it clear to everyone? Give the response so that I can come to know that you are listening, you are getting. Yes, ma'am. All right. ठीक है. Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Okay, beta, fine. Now quiet. Now exercise 7.1. First question. In quadrilateral ACBD, figure given है. Everyone start making the figure. And students, when you will send me the notebooks for checking, the figure should be made with a scale. ऐसे roughly free hand figure बनाकर मुझे notebook नहीं देनी. मैंने as it is PDF वापस भेज देनी है. I am not going to check. क्या गंदा काम करके भेजते हैं ना sometimes students. A C B D. One thing more, जो अल्फाबेट्स फिगर में दिए हुए हैं वो वहीं पे लिखने हैं. और सपोज आपको फिगर में क्वाड्रिलेटरल अपनी तरफ से बनाना आ जाए, इन जनरल बात बता रही हूँ, तो आपने जैसे क्वाड्रिलेटरल बनाया, अब क्वाड्रिलेटरल का नाम क्या गिवन है? ए सी बी डी, नॉट ए बी सी डी. तो ए सी बी डी ऐसे आप साइक्लिक ऑर्डर में लिखोगे जैसे आप ए बी सी डी लिखते हो. उसका ऑर्डर नहीं बदलना, ऑर्डर बदल दोगे तो पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा. ठीक है? ए सी बी डी मतलब ए के बाद सी, सी के बाद बी, बी के बाद डी. ठीक है? नाउ इन दिस क्वेश्चन ए सी इज इक्वल टू ए डी. तो जो साइड्स इक्वल है ना उस पे ऐसे सिंगल सिंगल लाइन लगा देते हैं. इसका मतलब ये है कि ये वाली लाइन और ये वाली लाइन साइड जो है वो क्या है? इक्वल. ए बी बाइसेक्ट्स एंगल ए. नाउ यू नो बाइसेक्ट मीन्स इफ एनी लाइन सेगमेंट इज बाइसेक्टिंग एनी एंगल. ए बी बाइसेक्ट्स एंगल ए, इसका मतलब ये वाला, ये पूरा एंगल जो है ये लाइन बाइसेक्ट कर रही है. इसका मतलब दिस एंगल वन इज इक्वल टू दिस एंगल टू. वाई? बिकॉज दिस ए बी इज बाइसेक्टिंग एंगल ए. Show that triangle ABC is congruent to ABD. अब जैसे in question, in some questions, the name of the triangle is written. वहां पर कोई टेंशन नहीं, वहां पर जो ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट करने को बोला है वही नाम लिख दो, उसके अकॉर्डिंग हम जब लेते हैं वो सही आता है. बट कई बार क्या होता है, ट्राइंगल के नेम नहीं गिवन होते. जैसे मान लो, जैसे इसमें आगे लिखा है ना, What can you say about BC and BD? Question में सीधा आ सकता है that this is equal to this AB bisect angle A and prove that BC is equal to BD. Now in order to prove that BC, any side of one triangle is equal to the other side, any side of the other triangle, हम triangles को congruent prove करेंगे. We know when two triangles are congruent, then उसके जो remaining parts हैं, रिमेनिंग पार्ट्स होते हैं जो तीन चीजें लेके कॉन्ग्रुएंट करते हैं, बाकी तीन चीजें बचती हैं ट्राइंगल्स में. ठीक है? तो वो आपस में इक्वल होती हैं कॉरेस्पॉन्डेंटली. बाय विच रीजन? सीपी सीटी, इफ यू रिमेम्बर, कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट ऑफ कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल्स. ठीक है? तो अगर मान लो सिर्फ ये बोले प्रूव दैट बी सी इज इक्वल टू बी डी, फिर आपको ट्राइंगल का नाम अपनी तरफ से लेना पड़ेगा. और जब अपनी तरफ से ट्राइंगल का नाम लेना है तो आपने ध्यान रखना है, जैसे मान लो इन्होंने लिया ए बी सी, तो आप फिर ए से ही शुरू करोगे, ए बी डी. अगर आप सी से शुरू करते हो सी ए बी, तो आपको दूसरे ट्राइंगल का नेम लेना पड़ेगा डी ए बी, ना कि डी बी ए. बात समझ में आ गई? सी ए बी तो डी ए बी. आई होप आई एम क्लियर. सो इन दिस यू विल राइट, इन द ज्योमेट्री क्वेश्चन ऑलवेज यू हैव टू राइट गिवन, then to prove, then proof. Given is ACBD is a quadrilateral, AC is equal to AD. Quickly write down, AB bisects angle A. To prove,
triangle ABC is congruent to triangle ABD. Proof, triangle की congruency में हमेशा सबसे पहले triangle के name लिखते हैं. In triangle, we have done in lines and angles also congruency, I think. है ना? करवाई थी? Let me see. नहीं करवाई. नहीं, उसमें नहीं थी. So in order to prove the triangle's congruent, we always have to write the name in triangle ABC and triangle ABD. AC is equal to AD. अब देखो इधर. नेमिंग के अकॉर्डिंग AC, तो AD ऐसे ही आना चाहिए. मतलब एक पहला अल्फाबेट और तीसरा AB. AC is equal to AD. रीजन लिखते हैं. Given एंगल वन, पहले हमने कौन सा ट्राइंगल लिया है? ऊपर वाला. तो ऊपर वाला एंगल पहले. एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू. पूरा रीजन लिखना है दैट AB bisects एंगल A. एंड व्हाट इज द थर्ड रीजन? We can see in both the triangle this AB is common. So AB is equal to AB common. Therefore, triangle ABC, this is the symbol of congruency, you all know. Triangle ABC is congruent to triangle ABD. By which rule? Side angle side, side angle side, by SAS rule. अगर दोनों triangles congruent है, further they are saying, what can you say about BC and BD? This implies BC is equal to BD, CP CT, CP CT. Note down. Yes, Aparan. मैम, जब भी कोई टू ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं ईच अदर के, तो पहले तो हम सारा वो रूल के अकॉर्डिंगली बता देते हैं कि कौन सा रूल है. मैम, जो उनसे पार्ट बच जाते हैं वो भी इक्वल होते हैं और उनका रीजन हम सीपी से लिख देते हैं. अगर पूछा है तो, अगर सिर्फ ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट पूछा है तो आगे लिखने की जरूरत नहीं है उसके कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट के बारे में. अगर पूछा है कि वॉट कैन यू से अबाउट बी सी एंड बी डी, तो जिस के बारे में पूछा है वो लिख दो. जैसे बी सी बी डी के इक्वल होगा, ये एंगल इसके इक्वल होगा, ये एंगल इसके इक्वल होगा. ठीक है, बचे हुए तीन चीजें, बचे हुए तीन चीजों के इक्वल होते हैं. यस धीरेन. मैम, कैन यू एक्सप्लेन द AAS रूल वन? एरिया मैम, AAS रूल, एंगल एंगल साइड रूल. AAS मैम, AAS धीरेन, एंगल एंगल साइड रूल. ओके धीरेन, ये क्वेश्चन क्लियर है? यस मैम. ठीक है, जब AAS रूल वाला क्वेश्चन आएगा तब करवाऊंगी. अब आदित्य आप बोलो. ग्रेन म्यूट करो बेटा. मैम, एक बार सीपी सिटी समझाओ एक बार. सीपी का मतलब है बेटा कि जैसे आपने ये टू ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दिए, ठीक है, ये साइड इसके इक्वल, ये एंगल इसके इक्वल, ये कॉमन, तो कौन सी चीजें बच गई? एक ये वाली साइड बच गई, एक ये वाला एंगल बच गया और एक ये वाला एंगल बच गया. अगर दो ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो उसके जो बची हुई चीजें हैं, तीन, थ्री, वी नो आवर ट्राइंगल हैज थ्री एंगल्स एंड थ्री साइड्स, तो देयर आर सिक्स पेयर ऑफ थिंग्स. ठीक है, तीन चीजें यूज करके हमने ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव किया, तो जो दो ट्राइंगल्स की बाकी की चीज, तीन चीजें होती हैं, जैसे ये साइड इसके इक्वल होगी, ये वाला एंगल ऊपर वाला इसके इक्वल होगा, और ये वाला एंगल इसके इक्वल. बाय विच रीजन? सीपी सीटी मींस, इट इज रिटन इन योर बुक, corresponding parts of congruent triangles. मतलब जो बाकी के corresponding parts हैं वो आपस में क्या होते हैं? Equal. तो पूरा reason नहीं लिखते होते, हम हमेशा short में ही लिखते हैं. CP, CT, C dot, P dot, C dot, T dot. Done? अब second question कर लेंगे quickly. 2 minutes are left, but we will finish that.
क्वेश्चन नंबर टू बोर्ड पे देखो. ए बी सी डी इज अ क्वाड्रिलेटरल इन विच ए डी इज इक्वल टू बी सी एंड एंगल डी ए बी. डी ए बी एंगल डी ए बी इज इक्वल टू सी बी ए. सी बी ए आई होप इट इज क्लियर. ये ए है. प्रूव दैट ट्राइंगल ए बी डी. ए बी डी ये वाला ट्राइंगल इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल बी ए सी. ये दो ट्राइंगल्स को हमने कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है. देखो इन इस ट्राइंगल की ये वाली साइड और इस नीचे वाले ट्राइंगल की ये वाली साइड इक्वल है. गिवन इस ट्राइंगल में ये वाला एंगल ये ऐसे बनाना. ये देखो ए बी डी बी ए सी ये दो ट्राइंगल्स. ये ए डी इस ट्राइंगल के बी सी के इक्वल है. डी ए बी इस ट्राइंगल का एक एंगल सी बी ए इस ट्राइंगल के दूसरे एंगल के इक्वल है. दो चीजें हो गई. तीसरी चीज क्या है आपको दिख रहा है ए बी इज इक्वल टू ए बी कॉमन. देयरफॉर बाय विच रूल द ट्राइंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट. साइड एंगल साइड साइड एंगल साइड. ये बात समझ में आ गई. ठीक है. उसके बाद अगर दो ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट है तो ये जो बी डी है मतलब ये बी डी इज इक्वल टू ए सी. सी पी सी टी एंड एंगल ये वाला एंगल ए बी डी इज इक्वल टू बी ए सी अगेन सी पी सी टी. दो ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट लिख दिए. उसके बाद जो दो पार्ट्स हैं चुप करके लिख दो दिस इज इक्वल टू दिस इज इक्वल टू दिस बाय सी पी सी टी. ठीक है क्योंकि वो होंगे ही होंगे इक्वल. अब बेटा इसका गिवन टू प्रूफ आप अपने आप लिखोगे. मैं प्रूफ करवाऊंगी सीधा. ट्राइंगल के नेम गिवन है तो ट्राइंगल के नेम लिख देंगे. इन ट्राइंगल ए बी डी एंड ट्राइंगल बी ए सी. देखो ए बी डी ये एंगल इसके इक्वल है. ए पहले लिए तो यहां से बी पहले लिया है. बी ए सी सोचने की जरूरत ही नहीं है जब हमें गिवन है ट्राइंगल के नेम. तो आप लिखोगे ए डी इज इक्वल टू बी सी. देखो ए डी बी सी गिवन. एंगल डी ए बी. डी ए बी इज इक्वल टू एंगल बी ए सी गिवन. अब देखो थर्ड रीजन क्या है. ए बी कॉमन तो ए बी इज इक्वल टू क्या लिखोगे बी ए. वाई नाउ ए बी इज इक्वल टू बी ए बिकॉज यहाँ ए बी सेम है. कॉमन वाले में जैसे यहाँ ए बी है तो यहाँ क्या है बी ए. तो है तो एक ही साइड है तो एक ही साइड ना. इसलिए आप उसको ए बी इज इक्वल टू बी ए लिखोगे क्योंकि यहाँ पर ए पहले बी बाद में यहाँ बी पहले ए बाद. ठीक है. इट इज वॉट कॉमन है तो वो एक ही साइड ना. बट अकॉर्डिंग टू दिस नेम इट इज ए बी. अकॉर्डिंग टू दिस नेमिंग इट इज बी ए. देयरफॉर ट्राइंगल ए बी डी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल बी ए सी बाय साइड एंगल साइड रूल. दिस इम्प्लाइज बी डी इज इक्वल टू ए सी एंड एंगल ए बी डी. ये बुक में लिखा है बी ए सी ये दोनों इक्वल होंगे. बाय विच रीजन बाय सी पी सी टी. इज इट क्लियर. नोट कर लो बेटा. टाइम इज ओवर. बेल हैज गॉन. आई हैव नॉट लिसन. 9:05 पे होती है ना बेल. यस इट्स 9:08. सो प्लीज टेक द स्क्रीनशॉट धीरेन क्विकली. आई होप इट इज क्लियर. नाउ बेटा सी यू ऑन मंडे. टेक केयर. एक्सक्यूज मी मैम. हाँ जी बोलो. मैम द सेकंड डी ए बी इक्वल्स टू बी ए सी उसने आपने रीजन कौन सा लिया है. गिवन गिवन गिवन. ठीक है. चलो बेटा टेक केयर.